आज को आपको एक चीज़ बताने जा रही हूँ, फ्रिज की सीक्रेट। अगर आप उसको फ्रिज के अंदर रखेंगे फ़ोन को और बंद कर देंगे, 5 मिनट तक बंद रखने के बाद आपको जो मिलेगा राज, वो आप देख के हैरान हो जाएगा। क्योंकि इसमें जो है आपको फ्रिज के अंदर रखने के बाद 20 मिनट या फिर 10 मिनट तक रखने के बाद आपके फ़ोन एकदम ठंडा पड़ जाएगा और उसमें एकदम पूरा कुछ नहीं दिखाई देगा, सिर्फ आपको नीला कलर दिखाई देगा। ये अगर आपको ये झूठ लग रहा है तो इसको चेक करके देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट।